राधे राधे दोस्तों सभी को। तो जैसा कि आप सब देख सकते हैं धूप बहुत अच्छी निकली, मेरे पीछे ही सूरज है तो ये देखिएगा। तो इसी वजह से आज हमने सोचा कि आज पौधों को थोड़ा समय दिया जाए। तो मैंने कुछ बैगन के सैपलिंग्स लगाए थे जो अब बड़े हो गए हैं, वो ग्रीन बैगन के सैपलिंग्स थे, क्योंकि मैं आपको अभी दिखाता हूँ। ये देखिए, तो सैपलिंग्स लगाने लायक हो गए हैं। तो अब मैं इनको ट्रांसप्लांट करके लगाऊंगा और पूरा प्रोसेस आप सभी लोगों को दिखाऊंगा। तो बने रहिएगा मेरे साथ इस वीडियो में और आपको ले चलते हैं पूरे प्रोसेस की तरफ। ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों सबसे पहला प्रोसेस है, हम पहले जो गमला हमने तैयार किया है उसमें खाद डालेंगे। इसके पहले भी उसमें पौधा लगा हुआ था तो जाहिर सी बात है उसकी पावर चली गई होगी। तो ये हम ग्रीन अर्थ केयर का खाद डालेंगे। मैं हमेशा ग्रीन अर्थ केयर का ही खाद यूज़ करता हूँ दोस्तों। तो आप लोग भी अगर यूज़ करना चाहें तो मुझसे पूछ सकते हैं, मैं बता दूँगा आप कहाँ से ये खाद ले सकते हैं। बहुत ही अच्छी खाद होती है। तो चलिए चलते हैं खाद मिक्सचर की तरफ और उसके बाद अपने पौधों में डालेंगे।